नाजिर, मैं मोहम्मद आदिल, तेलंगाना अंदाज न्यूज में आपका स्वागत करते हैं। आज हम योर बिल्ला ओपन वारंगल नाइट बैच पीपल दे इंटरनेशनल टुक स्कूल में द यहाँ पर मौजूद हैं। बट दे आर नाउ गोइंग टू इनवाइट का जो अगेन इवेंट होने जा रहा है, आज सेकंड डे है। वाह, आइए लिए चलते हैं अंदर की तरफ। योर स्कूल अंदर जो आज के इवेंट के ताल्लुक से मालूम करने की कोशिश कर रहे हैं। बैनर नहीं में आए हैं। यहाँ पर जो एक डार्क रूम रखा गया उसके तालुक से जो है आतिका मैडम यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे ये क्या चीज होती है, डार्क रूम में क्या चीज होते हैं। मैडम आप थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे कि डार्क रूम क्या होता है। Yes, today we are like in this particular dark room. It is we have titled it "Sweet Dreams Are Made of These." So there is everything related to you know sleep, and we worked on pillows. So the inspired artist is Mariam Akshanian. She is an Iranian artist. And we can, you know, go ahead and look at her work. So she works on pillows, and those are like, you know, she created sculptures out of the pillows. Each pillow is differently sculpted, and they are all people who are taking a nap. And she's been creating this series to understand what dreams are, what sleep is. So if you could see, these are our tiny questions for our viewers here, so that they get familiarized with her work and go deeper and empathize with Mariam Akshanian's work. Sweet dreams are made of these kindness or killer idea. So when you go to sleep, what are the ideas you are generating? How do you dream? What kind of dreams do you have? So we kind of raise these kind of very simple questions. What does sleep mean to you? For somebody it could be a luxury, for somebody it could be, you know, relaxing time, somebody, you know, to think. And without sleep, human will have lot of issues. So sleep is an essential part, and these are all like we are trying to connect the art with the science over here. So when tired, sleep like bee. So it is up to you. What do you guess? You can answer that. Do you get the smells when you are in deep slumber? When you are thinking about, you know, you are dreaming, you feel you have a very colorful dream. Maybe you are also eating jalebi in your dream. Do you get the smells? So there's a question to ponder about. Here we move to another one. Do you dream in color or black and white? Yes. What kind of dreams are those? Do you have a very colorful dream or a black and white? Because I dreamt for some time black and white. They are 18% of the population who dream in black and white, but mostly we all dream in color. So there's lot of research also been happening of late. Is your sleep a prayer? Are you connected with the divine? What are the things that, you know, happens in the dream? Lot of science and researches have been happening. Just ponder. This is a question for the viewers. They can answer for themselves. A practical one. We asked 200 children from the old city schools. They come under a federation called MPSF. They created 200 beautiful pillows. They are 200 beautiful emotions of young children. What does
sleep means to them. The psalm says they prayed. That is the natural thing. What most of us do, there is gratitude when you are like about to go for bed, aspiring for their future, and there are somebody who are worried, you know, that day did not go well. So this is what, you know, we summarize during, you know, when you're taking off to bed, that we have installed canopy bed. Okay. तो हम लोग अभी यहाँ पर आए, बिरला ओपन माइंड्स इंटरनेशनल स्कूल का इंस्टॉलेशन है. जैसे वहाँ बच्चे 200 बच्चे ओल्ड सिटी स्कूल्स के पिलोज बनाए, उसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी करे हैं, अपने इमोशंस उस पर मतलब दिखाए हैं स्कल्पचर फॉर्म में, वैसे ही बिरला इंटरनेशनल स्कूल कोल्लूर जो है यहाँ पर करीब करीब 300 पिलोज यहाँ पर स्कल्प्ट किए हैं. पर ये जो प्रोजेक्ट कर रहे हैं मैडम, ये प्रोजेक्ट जो है कितनी क्लास से कितनी क्लास के बच्चे प्रोजेक्ट ये कंप्लीट करें? ये बच्चे प्राइमरी और मिडिल स्कूल के बच्चे हैं जो ये वाला काम करे हैं, बिरला इंटरनेशनल स्कूल के हैं ये. ओके. तो जब काम हम करते हैं उसके बाद में भी उसका प्रेजेंटेशन बहुत मायने रखता. तो एक हम वहाँ पर कैनेपी बेड बनाए हैं, उसके बाद हम उसको ब्रेक करके यहाँ पर हम लोग एक हार्ट शेप फॉर्म किए हैं. बिकॉज हम स्लीप से हम जुड़े हुए चीजें मतलब इसमें इस एक्टिविटी में हम इन्वॉल्व करे हैं. यहाँ पर हम एक रेक्टेंगल बेड है, इसको इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हम लोग थोड़े एलईडी लाइट्स वगैरह फिर लैंप्स वगैरह बनाए हैं. सो एक राउंड बेड है, यहाँ एक रेक्टेंगल बेड है. एंड दिस इज ऑल वी सेलिब्रेटेड अबाउट मरियम अक्षानियन and the sleep and our dreams. Thank you very much. And it is called the scary room. The artist here, inspired artist, is Jim Kazanian. He's an Israeli artist. Basically, he collects lot of paintings even from the archives, around 30,000. He doesn't shoot or, you know, record anything, but he takes my tiny parts from each photograph and he has made it into collages like this. So these are all digital photographs he has assembled from various archive photographs and created one particular artwork. So to make the work interesting, we have, like, you know, we just look at the work in a fun manner, and here I wrote tragedy strikes. Since this, I'll go to another picture here. This is a body of work where you can see an apartment kind of a building, but it has no base and it is hanging in the air. So what best, I thought it could be floating apartments at the moon, and we are all like trying to talk about the Chandrayaan 3 and our future expectations, whether we could all human beings survive on the moon. So I made a fun kind of a question. I made it floating apartments at the moon, address 777 BC Moonshine Complex, 32 degrees latitude opposite the US Circle District Milestone. This is just an imaginary address that I have conceived. Now I left it to the viewer. Can you think about an imaginary address for this apartment? So this was hanging in the air. Now we come back to the same thing. Now you see that tumbled, you know, that apartment, and it is all on flat on the ground. So what are the, you know, possibilities that the moon may face? As we are facing now in this present on the earth, we have lot of air pollution, and we are like doing a major campaign, save the earth, save the earth. So there may be a time when all the human beings, you know, get overpopulized there, like what we did in on the earth here, and there could be possibly another possibility of a tragedy. So I imagine, yes, tragedy strikes. Moonshine Complex, Bureau Report,
what could be the possible reason for the floating apartment to collapse? So it just crashed on the ground. So there's a clue that I gave. It could be the gravity imbalance. So write a news item regarding the tragedy. This is what, you know, I tried to create different, you know. So I created some very interesting questions, and we also added some fun with that. And like, we have dangled some skeletons here. I tried to integrate with science, biology here, and a mysterious room here. So we see a skull here, created by the artist. So we added little music to it, a horror music, so that the entire experience of viewing the same artist, Jim Kazanian, here in a different setup here. So I think so we should leave the room now, because we have lot of audience here. And and I should thank all my ghosts here, my monster friends here, who have, you know, making, giving that extra charm and that extra, the attractions to the room. Thank you very much. Thank you so much. जैसे हॉरर के यहाँ पर जो है अड्डा ऐसे पहुंचे, जहाँ पर बच्चे जो है अच्छा डरा करते हैं, वो डर निकालने के लिए ये रखा गया है. यहाँ पर जो है एक मेरे साथ है, यहाँ पर रिक्शा है. What is this? Can you read? Can you get their origin? Yeah. Organ. जैसा कि आप देख सकते हैं, ये बच्ची जो है क्या बताने वाली है, क्या हम जानने की कोशिश करते हैं. ये क्या बना है बेटा? व्हाट इज दिस बेटा? कैन यू एक्सप्लेन? सो दिस इज कॉल्ड फोटो मॉन्टेज. फर्स्ट यू हैव टू टेक अ वाइट पेपर एंड सम प्रिंटेड पेपर्स और ड्राइंग, एंड वी शुड कट देम इन डिजाइंस एंड देन स्टिक देम ऑनटू अ वाइट पेपर और अ कलर पेपर. दैट्स हाउ वी डू अ फोटो मॉन्टेज. सो कैन यू एक्सप्लेन अबाउट दिस वन? व्हाट इज दिस? हाउ मेनी पेपर्स यू यूज? So we used 10 papers. 10 papers. And 10 pics which we have printed it out. तो ये चीज जो है 10 पेपर में ये बच्ची ये प्रोजेक्ट तैयार करी है, ये बताने की कोशिश कर रही थी कि जो है यहाँ पर और भी पैसा यहाँ पर बच्चे हैं कि जो है ये चीज क्या बना रहे हैं, ये क्या जानने की कोशिश करते हैं अपन, ये क्या चीज है. कंटिन्यू. ओके बेटा, कैन यू टेल मी नाउ अबाउट दिस वन? फोटो मॉन्टेज. कैन यू एक्सप्लेन व्हाट इज, हाउ मेनी कलर्स? आई यूज्ड 10 कलर्स. या कैन यू मेक? Yeah. Finally, you have to stand it. Blue and the last. Yellow or green? Green. Which class, madam? 4B, CL. Monica. Monica. Monica यहाँ की लड़की है, यहाँ पे फोर्थ क्लास की स्टैंडर्ड पे पढ़ी है. काफी अच्छा अपने हाथ से ड्राइंग करी है, होना चाहिए ऐसे ही. यहाँ पर ऐसे काफी अच्छे जो है प्रोसेस तैयार हो रहे हैं, और काफी क्राउड भी है यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं आप.
आइए ले चलते हैं आगे की तरफ। ये लड़कियां यहाँ पर काइट मेकिंग चल रही है, यहाँ पर देखते हैं कि जो है काइट मेकिंग कैसा करते हैं। कोसी क्लास के बच्चे यहाँ पर तैयार कर रहे हैं कि बेटे बेटा व्हाट्स योर नेम? सुदीक्षा। या व्हाट आर यू डूइंग? वी आर मेकिंग काइट्स राइट नाउ, सो वी लाइक एट द फाइनल स्टेप राइट नाउ ओवर हियर एंड या वी आर लाइक ऑलमोस्ट। यहाँ पर जो है काइट मेकिंग हो रही है, यहाँ पर काइट बनाई जा रही है। अब के जो है तकरीबन कुछ ही दिन में यहाँ पर जो है संक्रांत आने वाली, शायद हो सकता है उसी के लिए लोग तैयार कर रहे हैं। राइट, चलिए अभी आगे भी ले चलते हैं। चलिए आप लिए चलते हैं और एक यहाँ पर रूम जैसे का नाम है डार्क रूम सीरीज। आइए लिए चलते हैं डार्क रूम सीरीज में क्या होता है, क्या बताने की कोशिश करते हैं, उसके ताल्लुक से कुछ बात करते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं काफी लोग यहाँ पर काफी जो है प्रिपरेशन हो चुका है, यहाँ पर काफी तैयारियां हो चुकी है। मेरे साथ यहाँ पर आतिका मैडम भी यहाँ पर मौजूद है। जी मैडम, ये बताइए कि इसके ताल्लुक से बताइए कि जो बैड आर्ट क्या होता है उसके ताल्लुक से बताइए। यस, बैड आर्ट म्यूजियम इज द ओनली वन म्यूजियम इन द वर्ल्ड USA, इट इज इन द USA। सो बैड आर्ट इज लाइक अ शॉकिंग थिंग ओनली फॉर पीपल। सो हाउ कैन बैड आर्ट बी एंड हाउ वी कुड, यू नो, देयर वेरियस क्वेश्चंस प्रॉपिंग अप in our minds. So just to prove that, like I have, you know, taken some pictures from the Bad Art Museum and then we have displayed it. So the Museum of Bad Art is also called MoBA, is a privately owned museum whose stated aim is to celebrate the labor of artists whose work would be displayed and appreciated in no other forum. Bad art, best art is only displayed. It was originally in Dedham, Massachusetts and is currently in Boston. Its permanent collection includes over 700 pieces of art, too bad to be ignored, 25 to 35 of which are on display at any one time. MoBA was founded in 93 after antique dealer Scott Wilson showed a painting he had recovered from the trash to some friends who suggested starting a collection. Within a year, receptions held in Wilson's friend's home were well attended that the collection needed its own viewing space. The museum then moved to the basement of a theater in Dedham. Explaining the reasoning behind the museum's establishment, co-founder Jerry Reilly said in 95, while every city in the world has at least one museum dedicated to the best of art, MoBA is the only museum dedicated to collecting and exhibiting the worst. To be included in MoBA's collection, works must be original and have serious intent, but they must also have significant flaws. Significant flaws is, you know, one of the criteria of MoBA. Without being boring, curators are not interested in displaying deliberate kitsch. So you should not try to make bad art, that has to be original, that is also another criteria. MoBA has been mentioned in dozens of the beaten path guides to Boston, featured in international newspapers and magazines, and has inspired several other collections throughout the world. Deborah Solomon of the New York Times magazine noted that the attention the Museum of Bad Art receives is part of a wider trend of museums displaying the best bad art. The museum has been criticized for being anti-art, but the founders deny this, responding that its collection is a tribute to the sincerity of the artist who preserved with the art despite something going horribly wrong in the process. According to co-founder Mary Jackson, we are here to celebrate an artist's right to fail gloriously. Fail gloriously is the main, you know, the content of this. Yes, now you have seen the Bad Art Museum pictures that we have, you know, researched and got it printed here and we are displaying it. So after we heard that we are going to do a curated show of that, teachers who were not inclined towards art, they took the courage of saying yes, okay, let my art at least be displayed in the Bad Art Museum. So this is how
83 teachers of the Birla International School, they created, they dared to show, yes, we can also do art, whether it's bad or what. So they took the courage of doing so many beautiful works. This is what Bad Art Museum for us is. So next instructor, next instructor, उधर चलिए. Play with plates या पहचान कौन यहाँ पर एक गैलरी पे हम आए हैं यहाँ पर रूम काफी बच्चे एक्साइटेड हैं यहाँ पर देखने के लिए जैसा कि बच्चे यहाँ पर रेडी अंदर जाके देखने के लिए प्ले विथ पहचान कौन यहाँ पर कैसे पहचान होती है किस तरह से पहचान होती है उसके ताल्लुक से बात करते हैं कि जो है यहाँ पर कुछ लड़के लड़कियाँ भी हैं वो लोग काफ़ी अरेंजमेंट कर रहे हैं काफ़ी मेहनत कर रहे हैं इसके पीछे जैसा बच्चों का आना शुरू हो चुका है जो मासूम से बच्चे यहाँ पर आना शुरू हो चुके हैं जैसा कि आप तो मैडम ये प्ले तो प्लेट जो है पहचान कौन बोल के नाम रखा गया इस पहचान कौन का मतलब क्या है क्या है यस पहचान कौन इज एन एक्टिविटी जी हम लोग ये सारे वर्क जो डिस्प्ले पे है जी सारे वर्क्स पूरे नेशन लेवल के आर्टिस्ट है अगेन ऑल इंडिया प्रोफेशनल आर्टिस्ट के वर्क्स है ये बहुत ही एक्सपेंसिव है कोई ऑक्शन आर्टिस्ट भी है इसमें तो उनके बहुत सारे काम यहाँ पर रखे हुए वही स्टाइल में तो एक आर्टिस्ट जब काम करता एक पर्टिकुलर सीरीज तक उसके एक स्टाइल होती है एक उनकी एक सब्जेक्ट होती है और उसके उनकी एक लाइन होती है तो जब एक फेमिलराइजेशन आ जाती है आपको आर्ट में तब आप बोल सकते हैं कि ये फला हुसैन साहब की पेंटिंग थी रजा साहब अच्छा। की पेंटिंग थी तो ऐसे हम लोग हमारे यंग आर्टिस्ट इंडियन आर्टिस्ट को काम लेते हुए बच्चों को ये सिखाना चाह रहे हैं जी कि ये पेंटिंग किसकी है ये पेंटिंग स्टाइल से क्या ये लोग पहचान सकते तो ये जो पहचान कौन है मैच द फॉलोइंग है इन्हीं आर्टिस्ट के बहुत सारे वर्क्स हम जम्बल्ड अप करके रखे हैं बच्चे जाकर मतलब उसको आइडेंटिफाई करते हुए अब जैसे कि ये देखिए बसंत भार्गवा का वर्क है यहाँ पर जी। तो बसंत भार्गवा के दूसरे वर्क्स भी हम लोग बच्चे आइडेंटिफाई करके उसको वही स्टाइल को उतने मतलब सारे जो हम लोग इकट्ठा करके रखे हैं जम्बल्ड अप उसको बारी बारी सुलझाते हुए उस स्टाइल के अंदाज से लेके आके आप हर वर्क में देखिए अंदाज अलग अलग अंदाज उनके स्टाइल को पसंद करके मैच कर रहे हैं वो पल्स होते हैं एक तो साइलेंस मेंटेन करना है यहाँ पर क्योंकि ऑब्जर्वेशन के लिए आए हैं तो इन लोग प्लीज कम हियर दिस साइड अब देखिए इनको हम ग्लव्स के बगैर काम नहीं करवाते क्योंकि पेंटिंग इतनी मतलब इट इज सो इम्पोर्टेंट एंड डेलिकेट एंड इट इज अ ट्रेजर फॉर द आर्टिस्ट एंड फॉर द गैलरी पीपल तो उसको हम वी यूज ग्लव्स व्हेन वी डू दिस एक्टिविटी दैट इज व्हाट बच्चे हम सारे बच्चों को म्यूजियम नहीं ले जा सक रहे एक साथ बट फेस्टिवल के दौरान इन सारे चीजों के मतलब हम उनको एक सीख एक एक नसीहत दे रहे हैं कि नेक्स्ट उन लोग जब अपने आप जब या तो स्कूल की तरफ से या अपने पेरेंट्स के साथ कहीं जाएंगे म्यूजियम में इंडिया के बच्चे भी ऐसे रहेंगे कि बाहर के बच्चे जो म्यूजियम एजुकेशन होता है उस तरीके का एजुकेशन हम भी ये बच्चों को यस कोशिश कर रहे हैं यस ओके अभी हम यहाँ पर आए हुए हैं ऑन योर प्लेट्स बोल के यहाँ पर प्लेट्स के ऊपर क्या होता है ये प्लेट्स क्या होता है ऑन प्लेट्स यहाँ पर रखे हुए हैं ब्रश वगैरह भी रखा गया है यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स भी यहाँ पर है उनसे भी मालूम करने की कोशिश करते हैं और ये पेंट जो कैसे किया जाता है उसके तल्लुक से भी मालूम करते हैं कि मैडम ये जो ऑन द प्लेट जो रखा गया है ये प्लेट के तल्लुक से ये ड्राइंग करें उसके तल्लुक से थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन करिए कि क्या होता है ये ऑन योर पैलेट इज हर कोई मतलब कहते हैं कि मॉडर्न आर्ट एब्स्ट्रैक्ट आर्ट इज अ चाइल्ड्स प्ले तो जो नॉन आर्टिस्ट होते हैं जो मतलब आर्टिस्ट नहीं होते उन लोगों का जनरली वो नोशन रहता अरे ये क्या है मतलब ये तो हमारे दाएं हाथ का काम है हमारे बच्चे भी ये काम कर ले सकते जी सो आज हम वो मिथ ब्रेक करना चाह रहे हैं मिथ ब्रेक करना चाह रहे हैं कि एब्स्ट्रैक्ट आर्ट अब हम उनको एक चांस दे रहे हैं इधर आप बोल रहे हैं कि बच्चों का काम है तो आप करके बताइए अच्छा इसमें दो चीज है आप अपने मन का एब्स्ट्रैक्ट आर्ट बनाइए और एक कलर पैलेट होती है
तो कौन से कलर्स को मिला के कौन सा कलर हम क्रिएट कर सकते हैं। तो आज उनको वो हम चैलेंज दिया है यहाँ पर, तो वो मिथ ब्रेक होने वाला है और हम जीतेंगे, क्योंकि आर्टिस्ट इतने तजुर्बे के साथ ये काम करते हैं। आज उनको एहसास दिलाना चाह रहे हैं ऑडियंस को हम जी, कि ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है एब्स्ट्रैक्ट आर्ट बनाना, इसको एक्सपीरियंस लगता है इसके साथ। तो आज डिस्प्ले पे हम 18 पेंटिंग रखे हैं, ये पूरे प्रोफेशनल आर्टिस्ट फ्रॉम ऑल ओवर द कंट्री है, ये प्रोफेशनल आर्टिस्ट का वर्क है और बहुत ही कीमती और इम्पोर्टेंट वर्क है। आज हम बच्चों को लाइव मतलब क्या होते हैं इंडिया के आर्टिस्ट उनको वो वर्क भी दिखा रहे हैं और उन लोगों का मिथ भी हम इसको आज उनको बताना चाह रहे हैं और उनको चैलेंज दिए हैं हम लोग आज। जैसा कि मेरे सामने यहाँ पर बच्चे हैं, यहाँ पर बच्चे कुछ करने की कोशिश करते हैं, जानते हैं क्या बना रहे हैं बेटे आप? अच्छा ओके प्लीज यू कैन स्पीक इंग्लिश और व्हाट एवर लैंग्वेज, व्हिच वन आर यू मेकिंग? द वन इन द ब्लू एंड द रेड वन। ओके ओके। अभी जैसा कि आपने बताया है कि आतिका मैडम ने अभी बताया है कि जो पेंटिंग आसान नहीं होती, ये बिल्कुल बात सही है। इसके लिए आपको वक्त देना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, उसके बाद जाके प्रोफेशनल जो है आप पेंटर बन सकते हैं, आप जो आर्टिस्ट बन सकते हैं कि जो है पेंटिंग कैसे की जाती है उसके ताल्लुक से आप जो है जान सकेंगे। वरना जो है अभी आतिका मैडम ने बताया कि जो पेंटिंग करना बहुत ही आसान होता है, बाएं हाथ का खेल है, ये बहुत बातें होती हैं मगर कर नहीं पाते। तो उसी के लिए वो नॉलेज हासिल करने के लिए ये गैलरी रखी गई है, यहाँ पर बच्चे कोशिश कर रहे हैं बनाने के लिए। So we learn. Yes. Yes. And was it easy for you to make an abstract work just like the artist? Is something that people think it's easy. Yes. But to be honest, you need to have your whole heart, your yes. feelings. So if you look at art in a way, you can find out the feelings of an artist according to the art he has created. Yes. And you know, to have an abstract, you know, to have the different shades and also that palette that he has used and the kind of texture he has created, it is not an easy thing. When you try to do it, like you, there will be all patches and you know, yes, it is not blending at all. So it takes years of experience to come to this point. An artist starts with a realistic work and ends up creating such matured works. So this is the message that we give through this particular activity. Okay, thank you. Thank you. यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर कुछ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उसे जानने की कोशिश करते हैं क्या बना रहे हैं ये लोग और कैसे बना रहे हैं। Wait. Aditya. Okay, come this way. Come here. What's your name, beta? Lakshmi Adia. What is this? What do you mean? This is twig art. You can make it using either wool or you can use it. You can make it using cloth. Mm-hmm. To make it using wool, you need to tie both of them together simultaneously until they're stiff. Mm-hmm. And cloth, you can make it. You need to rotate it simultaneously and go downward until the cloth's over. Then you glue it at the end. To make the hair, you need to tie these two together. Hair and this is hair. To make hair, you take a wool and tie it like this. Here you cut it off and then glue it with that. Not like that. Like this, you can tie it and make it in any color you want. Total, how many colors you use? We use five or six colors we use. Okay, very nice. तो ये बहुत ही जो है एक आर्ट है, ये भी एक चीज सीखने का, जैसा कि आप देख सकते हैं। अक्सर आप देखे कि ये पिछले बार एक फिल्म आई थी जो है आमिर खान के तारे जमीन पर, उसी को देखते हुए यहाँ पर जो है एक तारे जमीन पे का एक आपको जो हल्का सा एक झलक दिखाने की कोशिश करेंगे। और वैसे ही यहाँ पर बच्चे मेहनत कर रहे हैं, दिलचस्पी से ये काम कर रहे हैं, एक इंटरेस्ट है इन लोगों को सीखने की, कुछ क्रिएटिव बनाने की कोई कोशिश कर रहे हैं। ओके सर,
जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे साथ स्कूल के बच्चों के साथ से टीचर्स भी हैं। टीचर्स को कैसा लग रहा है ये कैसा गैलरी दिख रही है और क्या मैच करने वाले हैं? मत बताइए मैडम, आपका नाम बताइए पहले। मेरा नाम श्वेता वाजपेयी है। मैं बिरला ओपन माइंड्स इंटरनेशनल स्कूल कोल्लूर से हूँ और ग्रेड वन को पढ़ाती हूँ। और जैसा कि अभी देख रहे हैं द चिल्ड्रन आर सुपर एक्साइटेड और मतलब वो बहुत इंटरेस्ट ले रहे हैं हर एक चीज़ में। उनके लिए ये सारी चीज़ें बहुत नई है। जैसे आप बाहर कहीं जाओगे तो आर्ट वगैरह उनके लिए एक ऐसी चीज़ है जो दे आर वेरी अननोन अबाउट इट। सो लेकिन उनको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है इतनी वेराइटी देख के और उनको बहुत ही अच्छा लग रहा है। कितना अवेयरनेस हो रहा है बच्चों में के जो ये गैलरी देख कर जो पहचान को कितना बच्चों को तजुर्बा हो रहा है इस तालुक से। तो ये देख के ये सारी चीजें इनके लिए जैसा कि मैंने बोला कि नई है तो ये बहुत एक्साइटेड है देख के और आगे इनको आई होप कि बहुत सारा अलग नॉलेज मिलेगा सो दैट आगे जब ये देखेंगे तो इन्हें उस बारे में पता होगा। जब ये अपने पेरेंट्स के साथ शेयर करेंगे तो वो भी खुश होंगे कि हमारे बच्चे बहुत अच्छी चीजें देख कर आए हैं और नई चीजें सीख रहे हैं, नई चीजें देख रहे हैं। पेरेंट्स भी काफी खुश हैं। ये टीचर का कहना है कि जो है ये चीज यहाँ पर जो है मैं तो चाहता हूँ कि ऐसे प्रोग्राम्स हर स्कूल में हो, हर जगह ये चीज बच्चों में अवेयरनेस लेकर आए, बच्चों को होशियार करें। अभी जो आए हैं मैडम इसके तलुक से क्या है, ये जो प्रोजेक्ट है लेकर आए इसके तलुक से? जी यहाँ पर हम जमुना गारू जो तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री के बहुत जाने माने आर्टिस्ट थे, एक्ट्रेस थे, उनको हम ट्रिब्यूट देना चाह रहे हैं यहाँ पर। तो पोर्ट्रेट्स बनाए उनके पुराने मूवीज के यहाँ पर। గోదావరి కట్టుంది కట్టు మీద చెట్టుంది చెట్టు కోన పిట్టుంది పిట్ట మనసులో గోదావరి కట్టుంది కట్టు మీద చెట్టుంది చెట్టు కోన పిట్టుంది పిట్ట మనసులో ఏముంది आप जैसा देख सकते हैं यहाँ पर खूबसूरत एक डांस हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह के जो है बहुत ही खूबसूरत तरीके से बहुत ही खूबसूरत अंदाज से यहाँ पर डांस किया जा रहा है। ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो पुराना जो गाने पुराने जो फिल्म्स होते थे उसके तालुक से जमुना जी के मतलब डिफरेंट मूवीज है जो हिट हुए सो मूवीज है, एक एक मूवी का सॉन्ग यहाँ पर बच्चे परफॉर्म कर रहे हैं जमुना जी का ही। सब लोग एक एक डिफरेंट हिट मूवीज के जी म्यूज सॉन्ग्स पे डांस कर रहे हैं। आज मेरे साथ यहाँ पर मौजूद है के जो है आतिका मैडम, क्यूरेटर जो डायरेक्टर है आर्ट गैलरी के, जो है यहाँ पर जो बेड़ा उठाया है बच्चों में जो है आर्ट के ताल्लुक से अवेयरनेस करने के लिए। ये जो अवेयरनेस करने के लिए जो मेहनत कर रहे हैं उसके ताल्लुक से मालूम करने की कोशिश करते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि जो है ये कैसा दिमाग में आया कि जो है हम देख रहे हैं कि जो है तकरीबन तेलंगाना आंध्र न्यूज़ की जो है टीम ने इनके साथ पीछे लगे हुए, ये मालूम करने के जो है तो क्यूरेटर मैडम जो है यहाँ पर जो मेहनत कर रहे हैं उसका उसको मालूम करते हैं। मैडम ये बताइए कि जो है आप जो लेकर बेड़ा उठा के लेकर चल रहे हैं कितने साल से और कैसा आपके दिमाग में आया ये? प्रोफेशनल जर्नी तो हमारी एज अ जर्नलिस्ट स्टार्ट हुई थी, बिजनेस जर्नलिस्ट जैसी। फिर वहाँ से हम लोग हमारे सिस्टर जो आर्ट राइटर थे उन्होंने आतिया अमजद क्यूरेटर दायरा सेंटर फॉर आर्ट्स एंड कल्चर उन्हीं के पार्टनर, मतलब हम सोचे थे हम उसका बिजनेस एंगल देखेंगे पर जब वो फील्ड में आ गए यहाँ पर कोई अवेयरनेस 2001 में तो हमारा वहाँ से आकर देखे कि यहाँ कोई मार्केट ही नहीं है आर्ट का, आर्ट का कोई एजुकेशन ही नहीं है। बराबर।
तो हम तो कुछ बेच नहीं पाएंगे, तब हमारा बिजनेस तो चलेगा ही नहीं। बट मैडम का तो पैशन है, तो मेरा भी, मेरी जिम्मेदारी क्या होती। तो ऐसा था कि आठ हम लोग, कोई एका दुका आदमी आता था और कोई एक इंटरेस्टेड आदमी खरीदते थे। तो जब हम रिसर्च करना शुरू करें बच्चों में, मतलब प्राइमरी जो उनका एज होता है, यूएस वगैरह में क्यों इतना इम्पोर्टेंस दे रहे हैं। आर्ट वैसे भी मतलब थोड़ा सा पीछे होता हर जगह, बट हमारे यहाँ तो बहुत ही पीछे था। अवेयरनेस नहीं थी, एम्पैथी नहीं थी और कुछ एजुकेशन नहीं था। तो वहाँ पर क्या है, छोटे बच्चों को म्यूजियम्स ले जाया जाता है। हमारे यहाँ बिल्कुल ऐसा कुछ था ही नहीं हमारे बचपन में भी। तो हम तब ऐसा स्टार्ट करना शुरू करें कि बच्चे को हम कैसा रीच आउट होना, इनके ताल्लुक से इनको आर्ट कैसा प्रॉपरली, ऐसा मतलब कोई पर्टिकुलर इनका एक सिलेबस भी नहीं था। और मार्क्स जब मतलब हम दूसरे सब्जेक्ट्स में हमको क्वालिफाई मार्क्स मिलते थे जो सीरियसनेस है दूसरे एकेडमिक सब्जेक्ट्स में, वो आर्ट में नहीं था। आर्ट होती थी क्लास हमारे, मतलब यहाँ बिल्कुल चले हॉबी क्लास जैसा, बच्चे को थोड़ा सा रिलीफ हो जाता वीकली वंस तो। बट नहीं, इसकी मतलब एंटरटेनिंग वे में और एजुकेटिव वे में आर्ट को मतलब हम दूसरे सब्जेक्ट से रिलेट करते हुए, साइंस सोशल से, तो लोगों को भी ये लगता कि मतलब चलिए आर्ट का मतलब हम रियल इम्पोर्टेंस बताना चाह रहे थे। वहाँ से चिल्ड्रंस गैलरी को आफ्टर माई रिसर्च 2010 डेडिकेटेड गैलरी इन द कंट्री, ओनली वन गैलरी चिल्ड्रंस के ताल्लुक से हम लोग सिर्फ उनके डेडिकेशन के लिए ये बनाए हैं। और धीरे धीरे हम स्कूल्स को ऐसे उन लोग को हम सिलेबस देना शुरू करे। टीच फॉर इंडिया हमारा जो मैं सिलेबस बनाए थे इंडियन आर्टिस्ट को लेके, उनके काम से हम स्टार्ट, वहां से शुरुआत हुई। फिर एक दिन 2016 में आर्ट फेस्टिवल्स का एजाज हुआ और आज देखिए हम लोग 7th चिल्ड्रंस फेस्टिवल। कितने स्कूल्स आपसे टाई अप थे? टोटली ऐसा टाई अप्स ऐसा नहीं होते, हर इवेंट डिफरेंट होता है। फेस्टिवल में हमारे यहाँ 50 से स्कूल्स ऐसा मतलब जुड़ जाते हैं, ऐसा कोलैबोरेट करते हैं। आज पहली बार मतलब आज जहाँ ठहरे हैं ये बिरला इंटरनेशनल स्कूल्स है, इनके कोलैबोरेशन में आज ये हो रहा। वेन्यू उनका ही है, वो लोग मतलब हम लोग जैसे ओलंपिक्स होता है हाँ, तो वैसे हम हर स्कूल में एवरी ईयर हम लोग जैसा कि हम लोग देखे ने गैलरी में जाकर देखे जो है आप कलेक्ट करके लेकर आए यहाँ पर डिस्प्ले करे हैं, तो उसके पीछे कितनी मेहनत रही है आप? यस, क्योंकि हम बच्चों को आर्ट के ताल्लुक से आर्ट हम बता के उनको बोर भी नहीं करना चाह रहे थे, बट हमारा कॉन्शियस एफर्ट था कि उन्होंने सीनियर आर्टिस्ट का वर्क बच्चे देखें। तो आप जैसे डिफरेंट डार्क रूम सीरीज करे हैं हम लोग, और फिर उसके बाद में जो दूसरे पहचान कौन देखे हैं, तो इसको इंटरेस्टिंग वे में हम लोग इसको प्रोजेक्ट करे हैं। तो वो आई थिंक सो आप लोग ये वीडियो में आप जी, जी, आपको जी, समझ में आ जाएगा सारी चीज। ये बहुत बड़ी बात है मुझे जो है यहाँ पर आतिका मैडम सुबह 6 बजे से लेके रात तक इसके पीछे लगे हुए हैं काम को अंजाम देने के लिए। हम उनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि जो है मेहनत बच्चों में अवेयरनेस लाने के लिए, बच्चों को उजागर करने के लिए ऐसे प्रोजेक्ट लेकर आते हैं ताकि जो है बच्चों में अवेयरनेस हो। ऐसे दिन आपको बताते रहेगा, आप हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज़।